بسم الله الرحمن الرحيم کل عرض کیا تھا کہ کچھ احادیث ایسی ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے لیے بدعا فرمائی ان احادیث کو پڑھنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم ان اعمال سے بچے جس پر ایسی سخت بات حدیث میں وارد ہوئی ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے رحمت للعالمین شخصیت سے بھی بدعا کا ظہور ہوا. ایک کل ہم نے پڑھا تھا مسجد میں اعلان کرنے کے بارے میں, مسجد میں گم شدہ چیز کوئی چیز کسی کی گم ہو گئی ہو اس کے بارے میں اعلان کرے, اس پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعا فرمائی اللہ کرے تیری چیز نہ ملے. دوسری روایت مسلم شریف کی ہے, ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کر اپنے بائیں ہاتھ سے کھانا کھایا. کھانے کا طریقہ ہے آج بھی دائیں ہاتھ سے کھائے, اس آدمی نے بائیں ہاتھ سے کھانا کھایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے دائیں ہاتھ سے کھاؤ, کل بیمینک, دائیں ہاتھ سے کھاؤ. تو اس نے کہا لا استطیع, حضور مجھ میں سے طاقت نہیں ہے کہ میں دائیں ہاتھ سے کھاؤں. لستطعت, اس کی طاقت نہیں رکھتا کہ میں دائیں ہاتھ سے کھاؤں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کرے تجھے اس کی طاقت نہ ہو, اللہ کرے تیرا ہاتھ ہمیشہ ایسا ہی رہے کہ تجھ میں طاقت نہ ہو دائیں ہاتھ سے کھانے کی. حدیث میں راوی فرماتے ہیں اس کے بعد وہ آدمی اپنے ہاتھ کو اپنے منہ تک نہ اٹھا سکا, زندگی پر اس کی طاقت نہیں رہی اس کے ہاتھ اوپر اٹھتے. اس حدیث میں دو باتیں عرض کرنا ہے, ایک تو شارحین لکھتے ہیں یہ آدمی کون تھے جنہوں نے کہا لا استطیع میں طاقت نہیں رکھتا. تو شرح نے لکھا ہے ان کا نام تھا بسر بن رائی العیر, اور بہت سے لوگوں نے کہا کہ صحابہ میں سے تھے, کوئی منافق اور کافر نہیں تھے, صحابہ میں سے تھے. انہوں نے کہا حضور مجھ میں طاقت نہیں ہے, تو آپ نے بدعا فرمائی, ان کا حد ایسا ہی رہا. اس لیے دو باتیں عرض ہیں, احادیث میں جب کوئی صحابہ کے بارے میں ایسی بات آ جائے جو ہماری عقل میں نہ آتی ہو, صحابہ فرشتے نہیں تھے نا, صحابہ بھی انسان تھے, صحابہ سے غلطیاں ہوئی, بہت سے صحابہ کرام کی غلطیاں احادیث میں آئی ہیں, ہمیں حق نہیں ہم صحابہ کرام کی غلطیوں کو بیان کر, ہمیں حق نہیں ہے. حدیث کا مقصد کیا تھا محدثین کا کہ آدمی اپنے دہنے ہاتھ سے کھانا کھائے بائیں ہاتھ سے کھانا نہ کھائے, اس پر اتنی سخت وعید آپ نے بدعا فرما دی. یا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سمجھے کہ ان صحاب نے میری مخالفت میں ہاتھ یہ کہا میں طاقت نہیں رکھتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو انسان تھے, آپ فرشتے تو تھے نہیں, آپ نور نہیں تھے, آپ تو انسان تھے. قرآن کہہ رہا ہے بار بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کون ہے, انسان ہے. تو آپ یہ سمجھے کہ اس صاحب نے ضد میں کہا میں ہاتھ نہیں اٹھاتا, تو آپ نے بدعا فرما دی. اور ایک حدیث میں دعا فرمائی آپ نے کہ اللہ میں انسان ہوں, میری زبان سے کبھی کسی کے بارے میں ایسے جملے آ جائے جو بدعا کے ہو یا لعنت کے ہو, تو آپ اپنے فضل و کرم سے میرے اس جملے کو اس کے لیے رحمت بنا دیجئے. دیکھو آپ کی دعا یہ بھی ہے کہ میری زبان سے کوئی بدعا آ سکتی ہے, کسی کے بدعا کر دوں میں, تو آپ اس آدمی کے لیے رحمت بنا دیجئے. اس لیے اس حدیث کو بیان کر کے بعض اہل علم نے ایسے جملے بیان کیے جو بیان نہیں کرنا چاہیے. ایک صاحب کہنے لگے یہ حدیث کو بیان کر کہ تاکید کے ساتھ, بہت تاکید سے, صحابی رسول نے کبر کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی جواب دیا, یہ جملہ بہت غلط ہے.
साहबा कभी किबर से आप सलम के सामने कर नहीं सकते, हो नहीं सकता ऐसा, गलती साहबा से हो सकती है। बराबर हदीस का मकसद एक तो यह है कि आदमी ऐसी हदीस जब पढ़े तो अपने जहन को साफ रखे। देखो साहबा इकराम का एक जुमला बहुत अच्छा मुझे पसंद आया, एक पाकिस्तान के कारी ने बयान में फरमाया, मुझे बहुत पसंद आया। वो फरमाते हैं साहबा इकराम तारीखी शख्सियात नहीं है, साहबा इकराम कुरानी शख्सियात है। तारीख में लिखा है साहबी ने यह अमल किया, साहबी ने यह अमल किया, साहबी ने यह अमल किया, तारीख में लिखा है। कुरान ने क्या कहा साहबा के बारे में, उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, सारे कामयाब लोग हैं, मुत्तकून, मुत्तकी लोग हैं। उनके ईमान को मैयार बनाया, ऐसा ईमान लाओ जैसा साहबा ईमान लाए हैं। कुरान क्या कह रहे हैं साहब के बारे में, ईमान का मैयार मुत्तकी मुफ्लिह, तो कुरान की बात मानेंगे कि तारीख की बात मानेंगे, कुरान कुरान है। इसलिए साहबा के बारे में जब कोई कभी ख्याल भी शैतान दिल में डाले फौरन सोच लो कि हक तआला शरण ऐलान कर दिया है मेरे साहबा से, मैं राजी हूँ क़यामत तक, सारे साहबा जन्नती है, उनमें कोई जहन्नमी नहीं है, सबसे अल्लाह राजी है, बस बात खत्म हो गई। आजकल एक बहुत बड़ा तबका चल पड़ा है उम्मत में, हमारे लोगों में भी, शिया में तो है ही, उनका तो काम दुश्मन साहबा की दुश्मनी करना है, लेकिन अहले सुन्नत में भी ऐसे लोग खड़े हो चुके हैं जो साहबा की बुराइयां तलाश कर रहे हैं, बयान कर रहे हैं बाकायदा। और हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु तो बहुत मज़लूम शख्सियत है, उन पर तो लोग बहुत कोई कीचड़ उछाल रहे हैं, बस अल्लाह उनका दर्जा दौर फरमा रहे हैं, जितना लोग कीचड़ उछालेंगे उनके दर्जा दौर बुलंद होंगे। हज़रत अब्दुलरहमान सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु के फर्जंद अर्जुमन साहबजादे हैं, वो रिवायत करते हैं कि फ़लाँ शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में बैठा करता था, जब आप गुफ्तगू फरमाते बात फरमाते तो वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बात के अंदाज की तरह मजाक करके अपना चेहरा बनाता जानबूझकर। आप बात फरमाते तो आपके चेहरे का अंदाज कोई हुआ होगा किसी, तो उसने मजाहन वैसा ही अंदाज बनाया हंसाने के लिए जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे मुबारक बनता था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा तू यूं हो जाए, अल्लाह करे तेरा चेहरा हमेशा के लिए ऐसे ही हो जाए कि तू जरी ऐसे मरी मजाक अपना चेहरा बनाता है। हदीस में है कि जब तक वो आदमी जिया उसका मुंह उसी तरह होता रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजाक कोई आसान काम है, सारे अंबिया के सरदार, मासूम पाकीज़ा शख्सियत, किसकी हिम्मत है हुजूर के बारे में कोई जुमला भी कह सके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मजाक तो बहुत बुरी बात है, बहुत बुरी बात है। इसलिए जब आपके बारे में ऐसी मजाक फरमाई तो आप साहब ने बदवा दी, उसका चेहरा हमेशा के लिए ऐसा ही हो गया। एक और रिवायत है, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाज़ा पर खड़े आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार कर रहे थे, तो काम होगा बाहर खड़े हैं, जब आप तशरीफ़ लाए मकान से हम आपसे बात अर्ज करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चलने लगे। देखो ये भी साहबा का अदब है, अपने काम से गए ना दरवाजे पर, जाके खिड़खिड़ाया नहीं, बाहर खड़े रह गए बस। जब आप सल्लल्लाहु खुद निकलेंगे घर से अपने काम से उसमें बात अर्ज करेंगे, ये अदब है ना साहबा इकराम का, साहबा की शान तो ये है। तो आप सल्लल्लाहु तशरीफ़ लाए और आप चलने लगे तो हम भी आपके साथ चलने लगे। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया लोगों तुम में से कोई शख्स बाजार में तलकीन न करे। तीन बात आपने इरशाद फरमाई, हमारा मकसद ये नहीं, हमारा मकसद आगे है। बाजार में तलकीन न करे, बाजार में शोर व शगफ न करे, बाजार में शोर व शगफ अल्लाह को पसंद नहीं, ये अच्छे लोगों का तरीका नहीं है। अदब के साथ बाजार में आदमी जाए अपना काम करके निकल आए, वहाँ शोर व शगफ करना ये इस्लाम का तरीका नहीं रहा। और कोई मुहाजिर देहाती से बया न करे, जो हिजरत करके आए हुए हैं वो मदीना मुनव्वरा में, वो देहाती जो आदाब को नहीं जानते हैं उनके साथ बया शिरा ना करे, कहीं मामला तुम्हारे बिगड़ ना जाए आपस में। तो ऐसों से मामला करना जो मामला को समझ रहे हों, ऐसों के साथ मामला करें। और जो शख्स ऐसी गाय या ऊँटनी खरीदे जिसके थन बांधकर उसका दुख रोका रखा हुआ हो, उस जमाने में एक रिवाज ये भी था, एक आदमी गाय को बेचता न या ऊँटनी को बेचता तो जब दूध निकालते थनों में से उसको बांध देता ताकि दूध अंदर रुका रहे बाहर निकल ना जाए, ये तरीका था दूध को रोकने का। तो आपने फरमाया ऐसा ना करो,
जब आप बेच रहे हैं किसी को तो ऐसा बांध कर दूध न रोको, अगर रोक लिया है तो उसको दूसरी कीमत अदा करो या उसको दूध अदा करो, ये भी इस्लाम में धोखा नहीं है। ये आपने तीन बातें सहाबा से इरशाद फरमाई चलते हुए। एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चल रहा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नकल उतार रहा था और मुंह बना रहा था, ये भी मजाक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नकल उतार हुए चल रहा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो इसी तरह हो जा। वो शख्स बेहोश होकर गिर गया। आपकी जुमात निकला ना, अल्लाह तो ऐसा कर दे, मेरी मजाक कर रहा है, बस आपका जुमला मुबारक निकालना था, ज़मीन पर गिरा बेहोश होकर। उस शख्स को उसके घर उठाकर ले जाया गया। वो 2 माह बेहोश रहा। उसको जब भी होश आता तो उसका मुंह इसी तरह बिगड़ा हुआ होता जिस तरह नकल के वक्त था, हत्ता कि वो मर गया। कितनी सख्त बात है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजाक के बारे में। तो देखो, एक तो है कि आदमी ऐसे अमल ना करे। आपका मजाक, अब तो हुजूर का मजाक कोई नहीं कर सकता ना, आपकी सुन्नत का मजाक कर सकता है और लोग कर रहे हैं। डरना चाहिए, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस का मजाक कर कहीं हमारे साथ हमारी आकिबत खराब ना हो जाए, कहीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का मजाक करके हमारी आकिबत खराब ना हो जाए। आज उम्मत का मुसलमान का तबका कितना बड़ा है, तो मजा नहीं करता, दाढ़ी की मजा लोग नहीं करते, पर्दे की मजा लोग नहीं करते। दारुल इफ्ता में ऐसे सवालात एक नहीं, उसकी भरमार है, भरमार दारुल इफ्ताओं में। कि सवाल किया गया कि मैं शादी करना चाहता हूं, बच्चे शादी करना चाहती है, शादी में शर्त रखते हैं इसकी दाढ़ी ना हो, इसका पर्दा ना हो, किसी मुसलमान की गलत है क्या, इसका इस्लाम बाकी रहा है? शर्त लगाना शादी से पहले बाकायदा, दरअसल में फतवा दिया गया, बहुत खतरनाक मामला है, ऐसे घरों में शादी ना करो जो शर्त लगाते हो। जब पहले ही शर्त लगा रही है औरत कि तुम्हारी दाढ़ी ना हो, या पहले ही मर्द शर्त लगा रहा है कि तुम्हारा पर्दा ना हो, तो इसके ईमान में क्या जरूरत बाकी रहे हुए हैं? एक आदमी दाढ़ी ना रखे तो गुनाह है, ऐसी शर्त लगाना ये तो कुफर तक पहुंचा देता है। एक आदमी दाढ़ी ना रखे तो गुनाह है, लेकिन दाढ़ी का मजाक उड़ाना ये तो कुफर तक पहुंचा देता है। तो आप शासन का मजाक उड़ाया ना, ईमान भी गया, सेहत भी गई। आज भी अगर सुन्नत का मजाक उड़ाया जाए बहुत खतरा है, कहीं ईमान ना चला जाए। इसलिए आदमी सुन्नत के साथ अजमत रखे, मोहब्बत रखे, सुन्नत वालों को देखकर मोहब्बत रखे, उनकी मजा ना उड़ाए, वरना खतरा है कि यह आदमी का ईमान छिन न जाए। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमा दे। सुभान अल्लाह बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक। Just a reminder, the English translation will be taking place in the back room, but inshallah from Asr, the English translation will be taking place in the Ta'aleem area. Jazakallah. कल बयान किया था कि ज़कात के मुस्तहिक सबसे पहले रिश्तेदार हैं, बल्कि हर खर्च में, सिर्फ ज़कात में नहीं, ज़कात के अलावा भी आदमी खर्च करे तो पहले अपनी ज़ात, अपना अहल वयाल, फिर रिश्तेदार, फिर दूसरे के हकूक़ है। 2-3 अहादीस सुन ले, बहुत सही रिवायत है। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि बनी आदरा की एक शख्स ने एक ग़ुलाम को मुदब्बर बनाकर आज़ाद किया। मुदब्बर के माना यह है कि उस ज़माने में ग़ुलाम का रिवाज था, तो कोई आदमी ये कह दे मेरे मरने के बाद मेरा ग़ुलाम आज़ाद है, इसको मुदब्बर कहते हैं। तो एक शख्स ने ऐसा कह दिया, जब मैं मर जाऊँ तो मेरा ग़ुलाम आज़ाद है। इस बात की इत्तला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम्हारे पास इसके अलावा भी कोई माल है, इस गुलाम के अलावा भी? गुलाम बिकता था तो माल था, तुम्हारे पास कौन माल है? उन्होंने नज़र किया कि नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन इस गुलाम को मुझसे ख़रीदेगा
आपने गुलाम को आज़ाद करने नहीं दिया, बल्कि उसकी ऐलान किया कौन इसको खरीदेगा। हजरत नईम बिन अब्दुल्ला अदवी रजी अल्लाह ने फरमाया कि मैं 800 दिरहम में उसको खरीदता हूँ। चुनांचे उसको खरीद लिया और पैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पैसे उस गुलाम के मालिक को मरहमत फरमाए और फरमाया, खर्च की इब्तिदा अपनी दाद से कर, फिर अगर बच जाए तो अपने अहल पर, घर वालों पर खर्च कर, फिर भी कुछ बच जाए तो कराबतदारों पर खर्च, रिश्तेदारों पर, पहले अपनी जात पर, फिर बच्चों पर, फिर रिश्तेदारों पर, फिर कराबतदारों से भी बच जाए तो इधर उधर खर्च करना, रिश्तेदार में भी कोई मोहताज ना हो, फिर कहीं माल लगा सकता है आदमी लगा दे। उसमें भी फुकहा ने लिखा है कि कराबतदारों के बाद भी सबसे ज़्यादा हकदार अहले मोहल्ला है, फिर अहले बस्ती, फिर अहले मुल्क, फिर पड़ोस का मुल्क, फिर दूसरे। ये तरतीब है, शरीयत की तरतीब, हमारी तरतीब नहीं है। इस मसले को लोग भूल गए, न इसका मुजाकरा होता है, न कोई मसले, न कोई मसाइल बताता है। इसलिए उम्मत की बहुत सारी ज़कात बेजा बेजगह खर्च हो रही है और हकदारों पर ज़कात इस्तेमाल नहीं हो रही है। एक और रिवायत है, हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक साहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह तआला ने मुझे दिया है उसमें कुछ बच जाए तो किस पर खर्च करूँ, किस तरह खर्च करूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने माँ बाप, भाई बहन से खर्च करना शुरू कर, फिर जो करीब हो रिश्तेदारों में, फिर जो करीब हो, और पड़ोसियों और हाजतमंदों को हरगिज़ न भूलना। रिश्तेदारों के बाद भी पड़ोसियों को, और ज़रूरतमंद पड़ोसी हैं ना मोहल्ले वाले, उनको बिल्कुल हरगिज़ न भूलना, उनके आग पहले हैं। हज़रत सलमान बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मिस्कीन गरीब जो अजनबी हो उस पर सदका करना एक सदका है, यानी उसका सवाब एक गुना है, और रिश्तेदार पर खर्च करना दुगना सवाब है, एक सदके का भी, एक सिला रहमी का भी। रिश्तेदार भी है ना, उसका डबल अजर मिलेगा। यूँ एक और रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, करीबी रिश्तेदार पर सदका और खैरात करना दोहरा अज, डबल अजर का बास है। बाज़ रिवायत में तो ऐसा आया है कि कोई रिश्तेदार आदमी से ताल्लुकात तोड़ दे, उस पर भी खर्च करना चाहिए, उसको भी नहीं भूलना चाहिए। हमारा मिजाज उल्टा बन चुका है यूँ। बहरहाल ये इन अहादीस को हमें खूब अच्छी तरह पढ़ना चाहिए, गौर करना चाहिए और अमल करना चाहिए कि आदमी अपने माल का ज़कात, सदका, खैरात या अपना और कोई माल हो, खर्च करने में पहले अपनी ज़ात है, फिर अपने बाल बच्चे हैं। अपने बाल बच्चों पर खर्च करना भी सदके का सवाब है। आदमी घर में खर्च करता है ना, खाना लाता है, कपड़े लाता है बच्चों के लिए, जूते लाता है, इस पर भी अल्लाह सदके का अजरा देंगे। फिर माँ बाप, भाई बहन, रिश्तेदार, उनका हक ज़्यादा है। भाई को भी ज़कात दे सकता है आदमी, हकीकी भाई को भी। बहन को ज़कात दी जा सकती है, भांजे भतीजे सबको सब ज़कात के मुस्तहिक है। बस इतना है कि अगर ज़कात दे ना भाई को, रिश्तेदारों को, तो उनको कहे नहीं कि ज़कात है, बस हदिया करके दे दे। आदमी अपने दिल के अंदर नियत कर ले, अल्लाह हमें अमल की तौफीक दे। सुभानअल्लाह बिहम्दिही, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। أنا لو ذكرت لي كتير ناس كانوا يسألون عن الحمد لله.